जय श्री राम श्री रामचंद्र जी भगवान शिव शंकर की पूजा अर्चना कर रहे हैं शंकर प्रिय मम द्रोही द्रोही मम दास ते नर कर भरी घोर नरक महुबास रामेश्वर दर्शन करिहै ते तनुत मम लोक सिधरी हैं जो गंगा जलो आनि चढाय सोसाजु मुक्ति नर ही हो ये काम जो जिसे ही भगति मोरी ही शंकर दे मम कृत से जो दर्शन श्रम भव सागर तरी ही। राम बचन सब के जिय भाए मुनि मुनिज निज आश्रम आए गिरिजार गोपति कया हरि संतत करहि प्रणत प्रीति